ऐसा माना जाता है कि हज करना मुसलमान का एक पवित्र धार्मिक कार्य है जो उसे अपनी जिंदगी में एक बार अवश्य कर लेना चाहिए। हज काबा की परिक्रमा को पूरा करके होता है जो सऊदी अरब के प्रसिद्ध शहर मक्का में है। यही कारण है कि हर वर्ष दुनिया भर के लाखों मुसलमान वहां आकर अपनी हज यात्रा को पूर्ण करते हैं, जिसमें 5 दिन लगते हैं। इन 5 दिनों में उसे कई रस्मों को पूरा करना होता है, जिसमें से सबसे महत्वपूर्ण रस्म है कुर्बानी की रस्म। हज यात्रा को तभी पूरा माना जाता है जब वहां मुसलमान अपनी पूरी श्रद्धा भावना के साथ किसी जानवर की कुर्बानी देते हैं। कुर्बानी देने वाले जानवरों में बकरा, भेड़ और ऊंट शामिल होते हैं। जिस दिन कुर्बानी दी जाती है उस दिन ईद उल जुहा यानी बकरीद होती है। इस दिन भारी संख्या में मुसलमान वहां अपने जानवरों के साथ इकट्ठा होते हैं। एक अनुमान के अनुसार वर्ष 2017 में हाजियों की संख्या 22 लाख तक पहुंच गई थी, यानी इतनी ही संख्या में जानवरों को हलाल किया गया था। अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है, जब इतनी बड़ी संख्या में जानवर कटेंगे तो उनके मीट का क्या होता होगा। उनकी बड़ी संख्या में जो अस्थि पंजर निकलते होंगे उनका तो अंबार लग जाता होगा, और जहां वे कटते होंगे वहां तो खून की नदियां बह जाती होंगी। ये कुछ ऐसे सवाल हैं जो मेरी तरह आपके दिमाग में भी आ रहे होंगे। तो जानेंगे इन सभी सवालों का जवाब आज के इस वीडियो में। शरीयत के मुताबिक जिस जानवर की कुर्बानी दी जाती है उसके 3 हिस्सों में से 2 हिस्से मीट गरीबों को बांटा जाता है और 1 हिस्सा कुर्बानी करने वाले खुद खा जाते हैं। लेकिन जो हज करने गया है वो 1 हिस्सा मीट ना तो खुद खा सकता है और ना ही वहां मौजूद गरीब लोग इतना ढेर सारा मीट एक साथ कटने पर खा सकते हैं। ऐसे में जब तक कोई खास व्यवस्था नहीं थी तो बहुत सारा मीट पड़ा रह जाता था। दशकों पहले इन जानवरों को जमीन में दफन कर दिया जाता था, क्योंकि ज्यादा वक्त तक उसको गर्मी की वजह से रखा भी नहीं जा सकता था। हज के दौरान वहां तापमान करीब 40 से भी ऊपर हो जाता है, लेकिन अब इस मीट को ठिकाने लगाने के इंतजाम कर लिए गए हैं। साथ ही वो तरीके भी जिससे वहां गंदगी ना फैले, खून ही खून न दिखाई दे। सऊदी अरब सरकार कुर्बानी के मीट को उन देशों में भेज देती है जहां पर गरीब मुस्लिम रहते हैं। साल 2013 में सऊदी अरब ने जो मीट बाहर भेजा उनमें सबसे ज्यादा हिस्सा सीरिया को भेजा गया। कुर्बानी के बाद 18,93,000 जानवर साल 2017 में 24 देशों में भेजे गए थे। इन देशों में सोमालिया, इंडोनेशिया, सीरिया जैसे देश शामिल होते हैं। यूटिलाइजेशन ऑफ हज मीट प्रोजेक्ट सऊदी अरब सरकार ने 36 साल पहले लॉन्च किया था, जिसके तहत इस मीट को बांटने का काम किया जाता है। सऊदी अरब में अब कुर्बानी करवाने के लिए इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक है, जहां से मुसलमान कुर्बानी का कूपन लेकर कुर्बानी कर सकते हैं या फिर से खुद ही वहीं से जानवर खरीद कर कुर्बानी करा सकते हैं। मक्का के पास ही एक बूचड़ खाना है जो पोस्ट ऑफिस के जरिए हज पर आने वाले मुसलमानों के लिए कुर्बानी का इंतजाम करता है। ये इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक से जुड़ा है। बस यहाँ मुसलमानों को अपने नाम से कुर्बानी के पैसे जमा कराने होते हैं। ये पैसे जानवर के हिसाब से जमा कराने होते हैं, जैसे ऊंट की कुर्बानी देनी है या फिर बकरे भेड़ की। इनकी कीमत तय होती है। यहाँ पैसे देकर हाजियों को कुर्बानी के लिए परेशान होने की जरूरत नहीं, क्योंकि सऊदी सरकार खुद ही कुर्बानी का इंतजाम करा देती है। अलग अलग बने स्लॉटर हाउस में कुर्बानी करा दी जाती है। जब कुर्बानी हो जाती है तो एक टेक्स्ट मैसेज से उस हाजी को खबर दे दी जाती है कि आपके नाम की कुर्बानी हो गई है। इससे गंदगी भी नहीं होती और व्यवस्था भी बनी रहती है। अब आप हमें कमेंट करके बताइए कि आप इस बारे में क्या सोचते हैं।